राम राम भाई साहब ने। एक और नया दिन नए व्लॉग की शुरुआत करते हुए आज जाना था भाई मुझे महिंद्रा के शोरूम में। थोड़ी देर में जाकर लगा मैं महिंद्रा के शोरूम में। ये देख लो भाई स्कॉर्पियो है, गजब ही गाड़ी लग रही थी गजब। ये कलर पता नहीं यार पीछे ये तो ये अजीब सा पता येलो येलो गोल्डन कलर ये पसंद से नहीं आया था। अरे भाई देख लो भाई के खतरनाक लग रहे थे। फिर तो मैं दिखा रहा जो गाड़ी हमारे ओनर ने फाइनल करी वह थी ब्लैक कलर की। यह गाड़ी भाई फाइनल करी तो मैं पीछे तक लुक दिखा दूँ इसका देखियो। फिर ये आगे से देखो भाई गजब ही लग रही थी तोड़ी पाटक था। उसके बाद भाई मैं अपनी स्कूटी उठा कर ITI के साथ मैं ITI भाजा मैं शोरूम में ले जा। थोड़ी देर में फिर राहुल का फ़ोन आया कह लगा रो भाई घर ही में जा रहा रास्ते में मेरे साथ आ जा। तो भाई मैं रास्ते में तेरा ITI भाई ने मुझे उतारा। मैं थोड़ी देर पैदल चला फिर मुझे मिला राहुल। फिर राहुल के गाड़ी में बैठ के भाई पहुंचा घर। आज का लोग समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लोग में। शेयर करना लाइक करना।